अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करता हूँ अल्लाह के फजल से अच्छे होंगे। आज हम नई वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं और आज हमारे पास मौजूद है डेल इंस्पायरन 15। ये देख सकते हैं आप, और ये है 3521 डेल इंस्पायरन 15 Core i3 की मशीन है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि जैसे हम इसको ऑन करते हैं तो इसका डिस्प्ले भी नहीं आता और इसमें टक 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 की आवाज़ आती है। देख सकते हैं आप, इसकी ये लाइट ऑन हो गई है पर डिस्प्ले नहीं आ रहा। इसमें से टक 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 की आवाज़ आएगी अगर आप सुन सकें तो। इसकी हम एक तो डिसअसेंबलिंग करेंगे, उसके साथ साथ इसका हम जो प्रॉब्लम है उसको भी सॉल्व करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आइए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। आपको पता है दोस्तों, तो हम इसकी बैटरी को रिमूव करेंगे। उसके बाद
इससे पहले हम जो केबल्स वगैरह हैं उनको रिमूव कर देंगे, पावर कनेक्टर को। उसके बाद जो हमारे पास ये स्क्रूज वगैरह आपको नज़र आ रहे हैं मदरबोर्ड के, इसको मदरबोर्ड पे एक ही स्क्रू लगा हुआ है जो हम रिमूव कर रहे हैं। अब हम इसको मदरबोर्ड को रिमूव कर रहे हैं। और साथ में हमने चेक उतार दिया वीडियो का। देखा दोस्तों किस तरह हमने इसकी डिसअसेंबलिंग की, और इसके बाद इसका हम कोई प्रॉब्लम है उसको भी सॉल्व करेंगे और आपको बताएंगे इसमें क्या प्रॉब्लम था। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, पाकिस्तान जिंदाबाद।